हेलो मिस्टर सोनू जी। आपके लिए मैंने बहुत ही प्यारा सा एक प्यार मोहब्बत शायरी लेकर आया हूँ सोनू जी। ये शायरी सिर्फ आपके लिए। तो चलिए फिर शायरी को बेहदिल से स्टार्ट करते हैं सोनू जी। जाने कब आपकी आंखों में इजहार होगा सोनू जी, कि जाने कब आपकी आंखों में इजहार होगा, आपके दिल में हमारे लिए भी प्यार होगा सोनू जी, कि आपके दिल में हमारे लिए भी प्यार होगा। गुजर रही है ये रात आपकी यादों में, कि गुजर रही है ये रात आपकी यादों में, कभी तो आपको भी हमारा इंतज़ार होगा सोनू जी, कि कभी तो आपको भी हमारा इंतज़ार होगा। आई लव यू सोनू जी, आई लव।